वेलकम विलेज लाइफ विथ राजस्थानी फैमिली से मैं दीपक सोंडा। आज हमारे 2 ट्रैक्टर आए हैं जिसमें दोनों ही 1986 मॉडल हैं। सादा मैसी 1035 मैसी फर्गूसन। हमारे दोनों फार्म हाउस में इन्हीं ट्रैक्टरों से खेती करते हैं। ये तकरीबन 35 इयर्स ओल्ड पुराने हो गए हैं, फिर भी अपना काम सुचारू रूप से करने में सक्षम है। आज के इस महंगाई भरे ज़माने में हम देखा जाए तो इन ट्रैक्टरों का मूल्य 1.5 लाख रुपए के तकरीबन है दोनों का। और आज एक नया ट्रैक्टर लेते हैं तो 7 लाख रुपए हमारे को देने होते हैं, जो बहुत ही भारी रकम साबित होती है। रही बात तेल की, तो तेल कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है। हम 7 लाख और 1.5 लाख में फ़र्क देखें उतना फ़र्क नहीं है। अगर सही ड्राइवर मेंटेन करने वाला हो और सही ड्राइविंग करने वाले हो तो ये ट्रैक्टर DI 1035 न्यू मॉडल के मुकाबले ही तेल की खपत करते हैं। और रही बात ताकत की और बुआई की, तो बुआई करने में भी ये हमारी इतनी रेतीली मिट्टी में, राजस्थान के धूल भरे टीलों में भी किसी भी प्रकार से चलने में सक्षम हैं। दोस्तों, मैं इन दोनों ट्रैक्टरों का इंट्रोडक्शन या उसकी उपयोगिता, कमी और हमारे काम लेने में इतने अच्छे साबित हो रहे हैं, इसी पर यह वीडियो आपको बनाकर दिया। ये वीडियो मेरा कैसा लगा, प्लीज़ माय यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब, लाइक। और ये मेरी बिटिया धवनी चौधरी ट्रैक्टर पर आनंद ले रही है। यह भी स्कूल से आई है। थैंक यू, सी यू अगेन, लिव विलेज लाइफ विथ राजस्थानी फैमिली।